मोटर की चेक करती है। आगे लेंगे ये मोटर में उसकी चेक की हमने, इसकी बेरिंग डाले, ठीक है। ये मोटर चेक कर रहे हैं, ये इसकी कॉमन है, ये रनिंग है। वो देख आगे लाइन पीछे, इसका मतलब ये ठीक है। कारों पे लाए ये ठीक है, ये चेक करेंगे, ये भी ठीक है। तीनों कारों को आपस में ये भी ठीक है और ये भी ठीक है, और ये इसके साथ